Hello everyone, welcome to Arya Photon Foundation and Mathematics by Aman sir. Today we are going to discuss about number system. आज हम number system और इसके basics के बारे में discuss करेंगे, different types of numbers के बारे में discuss करेंगे. Number system के अंदर सबसे पहले the generally numbers used for countings, means the counting numbers freely used in the nature are natural numbers. सबसे पहले जो numbers हमारे आते हैं, जो generally nature के अंदर हम counting के लिए use करते हैं, that's why these are also called counting numbers or natural numbers. Starts from 1, 2, 3 and up to infinite, means that not defined, but these are countable up to infinite. Then whole numbers. अब जो numbers हैं वो whole numbers हैं. The whole numbers are the numbers, all natural numbers including zero. All natural numbers 1, 2, 3, 4 and so on, including zero, are the whole numbers. So now you can say that each natural number is lies in whole number, means each natural number is a whole number, but each whole number is not a natural number because zero is not in natural numbers. So next, अगले स्टेप पे चलते हैं. नेक्स्ट है इंटीजर्स. जो जनरली हम काउंटिंग नंबर्स यूज करते हैं, अगर पॉजिटिव की बात करें तो वन से स्टार्ट होगा, जीरो इज न्यूट्रल, नाइदर पॉजिटिव नॉर नेगेटिव, तो इंक्लूडिंग जीरो दीज आर होल नंबर्स. एंड जब इंटीजर्स की बात करें तो इंटीजर्स के अंदर सारे होल नंबर्स आएंगे, मीन्स whole numbers also contains the natural numbers, means whole number और natural number तो होंगे ही होंगे. इसके अलावा negative counting numbers भी इसके अंदर आएंगे integers के अंदर. सबसे पहले positive 1, 2, 3, 4 and so on, including 0 and then negative -1, -2, -3 and so on up to minus infinite, and in this side up to positive infinite. These are also countable but not defined, means are infinite. Okay. Next, integers के बाद अब आप क्या notice करोगे कि जो complete हमारे numbers हैं वो सारे integers के अंदर हैं. Means every integer is need not be a whole number. Every integer. What I am saying, get my point? Every integer is not a whole number because whole numbers are only positive and including zero. These are positive integers, these are negative integers, these are positive integers. अगर हम बात करें सेट के ऊपर, तो नेचुरल नंबर का जो सेट होता है, इस सेट को हम कहेंगे n. नोटेशन होती है मैथमेटिक्स के अंदर n. होल नंबर w, इंटीजर्स z एंड i, बोथ नोटेशन डिनोट्स द इंटीजर. तो अगर हम बात करें नेगेटिव इंटीजर्स तो डिनोट करेंगे z नेगेटिव और पॉजिटिव इंटीजर z पॉजिटिव. जीरो न्यूट्रल, नाइदर पॉजिटिव नॉर नेगेटिव. वापिस हम उसी बात पे आते हैं कि क्या इज ए इंटीजर इज ए होल नंबर, इज ए इंटीजर इज ए होल नंबर, यस. इज जीरो इज ए होल नंबर, यस. वन इज ए होल नंबर, यस. टू इज ए होल नंबर, यस. थ्री इज ए होल नंबर, यस. फोर इज ए होल नंबर, यस. बट एवरी इंटीजर इज नॉट ए होल नंबर बिकॉज नेगेटिव्स आर नॉट लाइज इन होल नंबर. Now, converse पे आते हैं, is every whole number is a integer? Is every whole number is a integer? Yes. Every whole number lies in the integer. That's why every whole number is a integer. Every natural number is a integer. But every integer is need not be a whole number. Sorry, not be a whole number. Every integer is not a natural number.
तो आप यहां से अपने कंसेप्ट्स को क्लियर करते रहिएगा। नेक्स्ट पे अब हम आए तो बात करें तो हम देखेंगे कि जो कंप्लीट नंबर्स हैं पॉजिटिव और नेगेटिव एंड न्यूट्रल नंबर जीरो, वो सभी हमारे पास हो चुके हैं। एक और स्पेशल बात यहां पे ध्यान देने की है कि जीरो को जब इंक्लूड करना हो हमें, पॉजिटिव में हमें जीरो को इंक्लूड नहीं करना है, नेगेटिव में हमें जीरो को इंक्लूड नहीं करना है। अगर हमें पॉजिटिव नंबर में जीरो को इंक्लूड करना हो तो क्या बोलेंगे? अगर पॉजिटिव नंबर को जीरो में इंक्लूड करना है तो जीरो को इंक्लूड करके आप बोल सकते हो उसको नॉन नेगेटिव नंबर्स, बिकॉज जीरो इज नॉट ए नेगेटिव। ट्राई टू अंडरस्टैंड, नॉन नेगेटिव विच आर नॉट नेगेटिव, सो दीज आर नॉट नेगेटिव, सो दे इंक्लूड्स जीरो। बट इन पॉजिटिव इंटीजर द जीरो इज नॉट इंक्लूड, दीज आर टू डिफरेंट वेज। पॉजिटिव they have not zero, but non-negative they have zero. So come to the next point. अब आपने नोटिस किया कि जो कंप्लीट नंबर है पॉजिटिव एंड नेगेटिव एंड द न्यूट्रल नंबर जीरो, वो हमारे यहां पे कंप्लीट हो चुके हैं। तो अब इनसे, इनके अलावा कौन से नंबर हो सकते हैं? तो अगर हम बात करें जो नंबर वन और टू के बीच में है, टू और थ्री के बीच में है, वो नंबर अभी बचते हैं सारे। तो जो नंबर वन और टू के बीच में है वो नंबर डेसिमल एक्सपेंशन के नंबर है, मीन्स पॉइंट्स में वन और टू के बीच में जो नंबर है वो डेसिमल एक्सपेंशन है। क्यों? क्योंकि वो नंबर डेसिमल एक्सपेंशन कब आते हैं? व्हेन द नंबर्स ऑफ द फॉर्म पी वाई क्यू, जब भी कोई नंबर फ्रैक्शन के फॉर्म में होता है तो अगर हम उसको डिवाइड करें तो वो डेसिमल एक्सपेंशन में नंबर आएगा, वेदर इट इज टर्मिनेटिंग और इट इज नॉन टर्मिनेटिंग। तो p by q की फॉर्म में आएगा, इनके बीच में जो नंबर है वो नंबर डेसिमल एक्सपेंशन के नंबर्स है। तो इन नंबर्स को बोला जाता है रेशनल नंबर्स। तो रेशनल नंबर्स कौन से होते हैं? द नंबर्स ऑफ द फॉर्म p by q वेयर q नॉट इक्वल टू जीरो। q जीरो क्यों नहीं हो सकता? अगर जीरो से किसी नंबर को डिवाइड करते हैं तो दैट इज नॉट डिफाइंड, मींस दैट इक्वल टू इनफाइनाइट। सो क्यू नॉट इक्वल टू जीरो एंड पी एंड क्यू बोथ को प्राइम इंटीजर्स, बोथ को प्राइम इंटीजर्स। ये को प्राइम इंटीजर्स क्या होते हैं? को प्राइम से पहले आपको प्राइम बताएंगे, प्राइम नंबर्स। प्राइम नंबर्स कौन से होते हैं? द नंबर्स विच हैव नॉट एनी फैक्टर एक्सेप्ट वन एंड इटसेल्फ, द नंबर्स नॉट हैविंग फैक्टर वन एंड इटसेल्फ। ऐसे नंबर्स जिनका वन और अपने आप के अलावा कोई फैक्टर ना हो, दीज आर कॉल्ड द प्राइम नंबर्स। तो प्राइम नंबर्स वो होते हैं जिनका वन और एक सेल के अलावा कोई भी फैक्टर ना हो। इनमें सबसे पहला नंबर जो आता है वो आता है टू। वन इज नाइदर प्राइम नॉर कंपोजिट। कंपोजिट नंबर क्या होते हैं? इसके कन्वर्स में आता है, कंपोजिट नंबर होते हैं द नंबर हैविंग फैक्टर एटलीस्ट वन एक्सेप्ट वन एंड इटसेल्फ। जिनको वन एंड इटसेल्फ को छोड़ के कम से कम एक फैक्टर जरूर हो, उन नंबर्स को बोलते हैं कंपोजिट नंबर। तो वन इज नाइदर प्राइम नॉर कंपोजिट। तो सबसे पहला प्राइम नंबर हमारा टू, टू के बाद नेक्स्ट प्राइम नंबर थ्री, नेक्स्ट फाइव, नेक्स्ट सेवन एंड सो ऑन। इसके बारे में हम स्पेशली बात करेंगे प्राइम नंबर्स के बारे में। कई बार सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है बच्चों के पास कि किसी ने नंबर दे दिया सर 6, 3, 7, वेदर इट इज प्राइम। तो बच्चे सोचते हैं इतने बड़े नंबर को कैसे फैक्टर ढूंढे, क्या सभी फैक्टर देखें इसके कि कैसे पॉसिबल हो सकता है ये प्राइम नंबर है या नहीं। इसके बारे में हम स्पेशल डिस्कस करेंगे कि किसी भी नंबर को चेक करना वो प्राइम है या नहीं है, कैसे चेक करेंगे। नेक्स्ट, तो दीज आर द प्राइम नंबर्स। तो प्राइम नंबर के बारे में हम बात कर रहे हैं, तो इसके बाद आता है को प्राइम नंबर्स। को प्राइम नंबर्स क्या होते हैं? को प्राइम नंबर्स के अंदर टू और मोर नंबर्स आर सेट टू बी को प्राइम। दो या दो से ज्यादा नंबर को प्राइम कहेंगे इफ दे हैव नो कॉमन फैक्टर एक्सेप्ट वन।
ऐसे नंबर दो या दो से ज्यादा कितने भी नंबर हो उन्हें को प्राइम जब कहेंगे जब वन के अलावा उनका कोई भी कॉमन फैक्टर ना हो, मीन्स ऐसा कोई भी नंबर ना हो जो दोनों नंबर्स को डिवाइड कर दे एक्सेप्ट वन, वन को छोड़ दे। तो पी और क्यू यहां पे क्या है, को प्राइम नंबर है। फॉर एग्जाम्पल आपको किसी ने ये कह दिया कि 3/15 क्या ये रैशनल नंबर है, अभी ये रैशनल फॉर्म में नहीं है, रैशनल फॉर्म में अब ये आएगा 1/5, दैट इज द रैशनल फॉर्म ऑफ दिस नंबर बिकॉज दिस बोथ नंबर आर डिविजिबल बाय 3, हेंस दे आर नॉट ए को प्राइम, क्योंकि उनका कॉमन फैक्टर नहीं हो सकता। तो पहले 3 से डिवाइड करोगे देन इट इज द फॉर्म ऑफ पी बाई क्यू। अब अगर हम इस नंबर को डिवाइड करेंगे तो डिवाइड करने के बाद ये नंबर डेसिमल में आएगा, तो ये नंबर जब डेसिमल में आएगा तो टू टाइप्स के नंबर यहां पे होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल इसको डिवाइड करें तो 5 डिवाइड नहीं हो रहा, पॉइंट लगाएंगे 5 to 10 तो 0.2 मींस ये कंप्लीटली डिवाइड हो जाता है आफ्टर 1 decimal point। कुछ नंबर ऐसे होते हैं जो डिवाइड नहीं हो सकते, फॉर एग्जांपल 1/11 कंप्लीटली डिवाइड नहीं होंगे। चेक करते हैं 11 1 से डिवाइड करेंगे, सॉरी 11 से डिवाइड करेंगे 1 को, नहीं जा रहा पॉइंट लगाएंगे, नहीं जा रहा 0, फिर 11 9 99 दैट इक्वल टू 1 अगेन द सेम, सो फिर से पॉइंट लगाएंगे 0 0 बट अब भी नहीं जा रहा 0 0 अगेन 11 9 99 देन अगेन 1 सॉरी 11 9 99 एंड सो ऑन। अब ये ऐसे ही चलता रहेगा ये जो 0.09090909 बिकॉज द लीडिंग टर्म व्हेन सेम द एक्सपेंशन रिपीट्स। जब लीडिंग टर्म सेम आ जाए लास्ट में रिमाइंडर सेम आ जाए तो जो एक्सपेंशन होती है हमारी वो रिपीट करते हैं। आप चेक कर सकते हो इसको डिवाइड करते रहो आपका यही आता रहेगा 0909090909, ये कंप्लीटली डिवाइड नहीं होगा ऐसे ही चलता रहेगा। तो दो तरह के नंबर्स रैशनल नंबर्स में आते हैं, एक वो जिनके डेसिमल एक्सपेंशन कंप्लीट हो जाए मींस टर्मिनेट हो जाए, एक वो जिनकी डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेट ना हो मींस रिपीट होनी शुरू हो जाए। तो दो तरह के रैशनल नंबर्स हमारे पास होते हैं, द रैशनल नंबर्स हुज डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेट और रिपीट्स। तो जो रैशनल नंबर्स हैं उनके डेसिमल एक्सपेंशन या तो टर्मिनेट हो जाएगी या फिर रिपीट हो जाएगी। अब इस पे भी हम स्पेशली बात करेंगे कि रैशनल नंबर्स की डेसिमल एक्सपेंशन कब टर्मिनेट होगी और कब रिपीट होगी। अभी नंबर्स को कंप्लीट करते हैं उसके बाद इसी पे बात करते हैं हम रैशनल नंबर पे कि इनकी डेसिमल एक्सपेंशन कब टर्मिनेट होगी और कब रिपीट होगी। तो रैशनल नंबर्स के अंदर कौन से नंबर आते हैं, दोज आर इन डेसिमल एक्सपेंशन फॉर्म मींस बिटवीन दीज नंबर्स एंड हैविंग डेसिमल एक्सपेंशन आइदर टर्मिनेट और रिपीट्स। अब बात आती है क्या ये रैशनल नंबर नहीं है, 1 2 3 4 ये भी रैशनल नंबर है बिकॉज दे ऑल्सो कैन बी रिटन ऑफ द फॉर्म पी बाई क्यू। फॉर एग्जाम्पल 0 0 इज इक्वल टू 0/1, these both are coprime integers, hence 0 is a rational number. Similarly 3 3/1, -3 -3/1, these are also all of them are rational numbers. So अब फिर से बात करते हैं rational numbers के set को हम denote करते हैं Q से, फिर उसी बात पे आते हैं हम, इज ए नेचुरल नंबर इज ए रैशनल नंबर। आपने चेक किया हर नेचुरल नंबर को रैशनल नंबर की फॉर्म में लिखा जा सकता है, सो दैट्स व्हाई इज नेचुरल नंबर इज ए रैशनल नंबर, इच होल नंबर इज ए रैशनल नंबर, इच इंटीजर इज ए रैशनल नंबर, बट इच रैशनल नंबर नीड नॉट बी इंटीजर, इच रैशनल नंबर नीड नॉट बी होल नंबर, इच रैशनल नंबर नॉट बी नेचुरल नंबर। तो आप अपने माइंड में एक पोर्ट्रेट क्रिएट करोगे कि सबसे पहले नेचुरल वॉल इंटीजर रैशनल, दिस ऑल कैन बी दिस मींस दिस कैन बी दिस दिस दिस।
दिस कैन बी दिस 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 कैन बी दिस बट दिस कैन नॉट बी दिस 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 मींस ईच रैशनल नंबर कैन नॉट बी ए इंटीजर कैन नॉट बी ए होल नंबर कैन नॉट बी ए नेचुरल नंबर. तो एक पोर्ट्रेट क्रिएट करोगे कि कैसे हमें इन चीजों को अलग अलग तरीके से एनालिसिस में लेके रखना है. नेक्स्ट, अब जब हम बात करें कि अब इनके बीच में जो नंबर्स थे जो डेसिमल एक्सपेंशन में थे या ये थे, ये सारे किस में आ चुके हैं? रैशनल नंबर्स में आ चुके हैं. इनके बाद कौन से नंबर होते हैं? इनके बाद कुछ नंबर ऐसे हैं जो इनके बीच में हैं बट जिनके डेसिमल एक्सपेंशन ना तो टर्मिनेट होती है और ना ही रिपीट होती है. फॉर एग्जाम्पल रूट 3 1.7325 एंड सो ऑन, इट्स नेवर टर्मिनेट्स नेवर रिपीट्स. अगर आप रूट 3 को कैलकुलेट करोगे, रूट निकालना आप सबको आता है, रूट 3 को जब आप कैलकुलेट करोगे तो जब इसकी वैल्यू निकालोगे आप तो जब डेसिमल एक्सपेंशन स्टार्ट होगी तो ना ही तो ये डिजिट्स रिपीट होंगे और ना ही ये टर्मिनेट होगा, ये चलता ही रहेगा. दैट्स व्हाई ऐसे नंबर्स की पूरी वैल्यू हम कभी नहीं बता सकते. वी कैन नॉट फाइंड एग्जैक्ट वैल्यू ऑफ इरेशनल नंबर. तो दीज नंबर्स आर कॉल्ड इरेशनल नंबर. मींस डेफिनेशन क्या रहेगी? इरेशनल नंबर्स द नंबर्स होज डेसिमल एक्सपेंशन नाइदर रिपीट्स नोर एंड. ऐसे नंबर्स जिनके डेसिमल एक्सपेंशन अगर हम निकालेंगे तो वो ना तो टर्मिनेट होगी और ना ही रिपीट होगी. दैट्स व्हाई हम उनकी एग्जैक्ट वैल्यू नहीं बता सकते. इसीलिए दैट्स व्हाई दे कैन नॉट बी रिटर्न ऑफ द फॉर्म पी वाई क्यू. इसीलिए इन नंबर्स को कभी भी पी वाई क्यू की फॉर्म में नहीं लिखा जा सकता. किनको? इरेशनल नंबर्स को. वी कैन नॉट राइट दिस नंबर्स इन द फॉर्म पी वाई क्यू. फॉर एग्जाम्पल रूट 3, रूट 2, रूट 5, पाई. यू नो अबाउट पाई? पाई इज द रेशियो ऑफ सर्कमफ्रेंस एंड डायमीटर ऑफ ए सर्कल. रेशियो ऑफ सर्कमफ्रेंस एंड डायमीटर ऑफ एनी सर्कल इज नोन एज पाई. पाई की जो एग्जैक्ट वैल्यू है, बिकॉज पाई इज ए इरेशनल नंबर, पाई की एग्जैक्ट वैल्यू हम कभी नहीं बता सकते. पाई की जो अप्रोक्सीमेट वैल्यू होती है वो हम 22/7 लेते हैं, या फिर डेसिमल एक्सपेंशन में लें तो 3.14 लेके चलते हैं. दीज आर द अप्रोक्सीमेट वैल्यू, नॉट एग्जैक्ट वैल्यूज. तो पाई की एग्जैक्ट वैल्यूज हम नहीं बता सकते. तो इरेशनल नंबर्स, अब डाउट ये आता है बच्चों को कि इरेशनल नंबर्स का पता कैसे चलेगा ये इरेशनल नंबर है या नहीं, बिकॉज हम उसको पीवाई क्यू की फॉर्म में तो लिख नहीं सकते. अगर डेसिमल एक्सपेंशन में है तो हम चेक कर सकते हैं ये नंबर इरेशनल है या नहीं है. फॉर एग्जाम्पल 1.20200200, यू कैन चेक हियर द डिजिट्स आर नॉट रिपीटिंग. चेक 2002000, not repeating and non-terminating. That's why that is a irrational number. अब अगर इस form में ना हो, square root की form में हो, तो हमें कैसा पता चलेगा कि ये number irrational number है या नहीं? अगर number square root की form में है, तो अगर square root के अंदर prime number है, then it is a irrational number. Square root के अंदर जो भी prime number होते हैं, these all are irrational numbers. इसके बाद और भी है बट वो हायर स्टडी के अंदर आपको मिलेंगे. अब वो 9th क्लास, तो आप देख सकते हो इरेशनल नंबर्स कौन से नंबर होते हैं. द नंबर्स विच आर दोज प्राइम नंबर्स विच आर इन स्केयर रूट आर इरेशनल नंबर्स.
और डेसिमल एक्सटेंशन में आप चेक कर सकते हैं। तो इरेशनल नंबर की डेफिनेशन क्या होती है हमारी, द नंबर्स हुज डेसिमल एक्सटेंशन नाइदर टर्मिनेट एंड नॉर रिपीट्स। टर्मिनेट्स मींस एंड। सो जिनकी डेसिमल एक्सटेंशन ना तो टर्मिनेट हो और ना ही रिपीट हो, दोज आर कॉल्ड इरेशनल नंबर्स। दैट्स व्हाई दे कैन नॉट बी रिटन ऑफ द फॉर्म पी बाई क्यू। अब फिर से उसी टॉपिक पे चलते हैं। इरेशनल नंबर के सेट का कोई स्पेशल नेम यानी सेट की नोटेशन नहीं है, तो अब हम चेक करेंगे इज ए नेचुरल नंबर इज ए इरेशनल नंबर। नेचुरल नंबर जो नंबर है उनको पी बाई क्यू की फॉर्म में लिखा जा सकता है, वन बाई वन, टू बाई वन, वो नंबर्स को लिखा जा सकता है, इंटीजर्स को लिखा जा सकता है, रैशनल्स को लिखा जा सकता है। तो दीज नंबर्स आर नॉट इरेशनल नंबर्स। गेट माय पॉइंट, ईच नेचुरल नंबर होल नंबर जेड और क्यू इज नॉट ए इरेशनल एंड ईच इरेशनल इज नॉट ए नेचुरल होल इंटीजर और रैशनल। दीज आर द डिफरेंट नंबर्स। अब वापिस रिविजन पे आते हैं, हम बात करेंगे फर्स्ट स्टेज पे नेचुरल, सेकंड पे होल, थर्ड पे इंटीजर, फोर्थ पे रैशनल। अगर स्टेज वाइज देखें तो एवरी रैशनल नंबर, क्योंकि सबसे बाद में आया, तो एवरी रैशनल नंबर इज नीड नॉट बी इंटीजर, होल एंड नेचुरल, बट ऑल दीज कैन बी बिकम्स रैशनल। नेचुरल बिकम्स रैशनल, होल नंबर कैन बिकम रैशनल, इंटीजर कैन बिकम रैशनल। तो अब बात आती है कि इन सभी की कलेक्शन को हमने चेक किया कि रैशनल के अंदर सारे नंबर्स आ जाते हैं जो डेसिमल एक्सपेंशन में है, जिनके डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेट होती है या रिपीट होती है, और जो कंप्लीट नंबर्स है इंक्लूडिंग जीरो। उनके अलावा फिर हमने इरेशनल में पढ़े जिनके डेसिमल एक्सपेंशन ना टर्मिनेट हो ना रिपीट हो, मींस दैट कैन नॉट बी रिटन ऑफ द फॉर्म पी बाई क्यू। इन सब की कलेक्शन को द कलेक्शन ऑफ रैशनल एंड इरेशनल, रैशनल में ये सभी है, द कलेक्शन ऑफ रैशनल एंड इरेशनल इज कॉल्ड रियल नंबर्स, इज कॉल्ड रियल नंबर्स। व्हाट डू यू मीन बाय रियल नंबर्स? कलेक्शन ऑफ रैशनल एंड इरेशनल, कलेक्शन ऑफ रैशनल क्यू एंड इरेशनल इज कॉल्ड रियल नंबर्स। तो इन सभी की कलेक्शन को हम क्या बोलते हैं? रियल नंबर्स। अब हम बात करते हैं हमारे जो टॉपिक हमने बीच में लिया था प्राइम नंबर्स के ऊपर। प्राइम नंबर्स की अगर हम बात करें तो हमने अभी आपको बताया है कि प्राइम नंबर्स वो होते हैं दे हैव नॉट हैविंग फैक्टर एक्सेप्ट वन एंड इटसेल्फ, जिनका वन और इटसेल्फ के अलावा कोई भी फैक्टर ना हो, दोज आर कॉल्ड प्राइम नंबर्स। इसके बाद हमने बात की को प्राइम नंबर्स, टू और मोर नंबर्स, चाहे कितने भी नंबर्स हो, दो हो या दो से ज्यादा नंबर्स हो, उन्हें हम को प्राइम नंबर्स जब बोलेंगे, व्हेन दे हैव नो कॉमन फैक्टर, जब उनका कोई भी कॉमन फैक्टर ना हो। फॉर एग्जांपल 3 and 8, दीज टू नंबर्स आर को प्राइम, ये नंबर्स को प्राइम। क्यों? क्योंकि इनका कोई भी फैक्टर कॉमन नहीं है, मींस ऐसा कोई भी नंबर नहीं जो इन दो को डिवाइड कर दे एक्सेप्ट वन, वन को छोड़ के। तो आपने यहां पे एक नोटिस किया होगा, यहां पे ये कोई जरूरी नहीं है कि बोथ नंबर प्राइम हो, एक नंबर प्राइम है दूसरा कंपोजिट है, फिर भी ये दोनों नंबर को प्राइम है। तो दो नंबर्स अगर दोनों प्राइम होंगे तो भी को प्राइम आएंगे, और दोनों में से अगर एक प्राइम होगा तो भी को प्राइम आएगा, अगर दोनों कंपोजिट है तो वो को प्राइम नहीं होंगे। अब बात आती है अगर दोनों प्राइम हो 3 and 5, तो इनका एक स्पेशल नेम, ये को प्राइम तो है ही, इनको स्पेशली भी बोला जाता है ट्विन्स प्राइम। क्या बोलते हैं इनको? ट्विन्स प्राइम, बोथ प्राइम, ट्विन्स प्राइम। एक नाम और लिया जाता है, जब आप क्वेश्चंस करोगे कंपटीशन लेवल पे बात करते हैं, हम एनटीएससी के रिगार्डिंग बात करें तो को प्राइम को रिलेटिवली प्राइम भी बोला जाता है, रिलेटिवली प्राइम। तो तीन तरह के नंबर्स का डिस्कशन आप कर सकते हो प्राइम के अंदर, प्राइम नंबर्स, प्राइम के बाद हम को प्राइम और रिलेटिवली प्राइम, मींस टू और मोर नंबर्स इफ दे हैव नो कॉमन फैक्टर एक्सेप्ट वन आर कॉल्ड को प्राइम और रिलेटिवली प्राइम, एंड बोथ प्राइम आर कॉल्ड ट्विन्स प्राइम। हैव यू गेट इट?
नाउ कम टू द नेक्स्ट पॉइंट। अब हम बात करते किसी भी नंबर को चेक करना वो प्राइम नंबर है या नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल से समझाते हैं आपको। किसी ने कोई नंबर लिया 6, 6, 7, कोई नंबर है 667 मीन 667। वी हैव टू चेक वेदर दिस इज प्राइम और नॉट। अब बात आती है, बच्चे चेक करते हैं तो बोलते हैं सर इसके क्या सभी 1 से लेकर 667 तक टोटल फैक्टर्स को चेक करें कि इसको डिवाइड करते हैं नहीं। मैं कहता हूं नहीं, आप क्या करो इसका अप्रोक्सीमेट स्क्वायर रूट निकालो। अप्रोक्सीमेट स्क्वायर रूट, अब अप्रोक्सीमेट स्क्वायर रूट इसके आसपास स्क्वायर रूट किसका होता है 676, 26 होता है। तो इसका अप्रोक्सीमेट स्क्वायर रूट जब हम निकालेंगे 25.8 समथिंग आएगा, सॉरी 9 समथिंग आ सकता है। तो अप्रोक्सीमेट स्क्वायर रूट अगर इसका देखिए, हमें आगे डेसिमल पॉइंट तक निकालने की जरूरत नहीं है, बस अप्रोक्सीमेट। तो अप्रोक्सीमेट यानी यू हैव टू चेक द नंबर विच इज कंप्लीट स्क्वायर इन द रीजन ऑफ 667। आपको कोई ऐसा नंबर ढूंढना है जो अपने आप में कंप्लीट स्क्वायर हो, इसके आसपास हो, इसके रीजन में हो। तो कंप्लीट स्क्वायर नंबर कौन है 676, बिकॉज इसका स्क्वायर रूट एग्जिस्ट करता है, इसका स्क्वायर रूट कंप्लीट एग्जिस्ट करता है 26। तो इसका स्क्वायर रूट 26 है, तो सॉरी 676 का स्क्वायर रूट 26 है, तो इसके आसपास कंप्लीट स्क्वायर नंबर कौन है 26। तो आपने क्या करना है 26 के प्राइम फैक्टर्स ढूंढने, क्या ढूंढ रहे हैं सॉरी नंबर्स, प्राइम नंबर्स लेस देन 26। 26 से नीचे जो भी प्राइम नंबर है 1, 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 and 19 and 23, आप इन नंबर से इसको डिवाइड करके देखो, अगर इन नंबर्स में से किसी से डिवाइड होता है तो ही हम कह सकते हैं कि ये कंपोजिट है। अगर इनसे नहीं डिवाइड होता तो ये किसी भी नंबर जो 667 से छोटा है उससे किसी से भी डिवाइड नहीं होगा, मींस दैट इज ए प्राइम नंबर इफ नॉट डिविजिबल बाय दिस। तो आप अगर किसी नंबर को चेक करना है ये प्राइम नंबर है या नहीं है, तो उसके आस पास कोई ऐसा नंबर ढूंढेंगे जो कंप्लीट स्क्वायर हो, उसका स्क्वायर रूट आपको पता है, उसके स्क्वायर रूट से लेस जितने भी प्राइम नंबर है वो लिखेंगे। अगर वो नंबर उन प्राइम नंबर से डिवाइड होता है तो ही वो कंपोजिट है, अगर नहीं होता है तो वो एक प्राइम नंबर है। ओके, कम टू द नेक्स्ट पॉइंट। अब इसके बाद अगर हम बात करें नंबर सिस्टम में, कुछ स्पेशल नंबर्स भी होते हैं, वैसे इनका यूज बहुत कम है, लेकिन कुछ एक के बारे में डिस्कस करते हैं हम, जैसे कंप्लीट नंबर्स। कंप्लीट नंबर्स क्या होते हैं, द नंबर्स सम ऑफ हूज फैक्टर्स इज इक्वल टू नंबर। ऐसे नंबर्स जिनके सभी फैक्टर्स का सम उस नंबर के इक्वल हो। फॉर एग्जाम्पल हम 6 कर लेते हैं, इसके फैक्टर कौन है 1, 2 and 3 एक्सेप्ट 6, इनका सम करो 1 + 2 + 3 = 6, इक्वल टू नंबर आ जाए तो वो नंबर कंप्लीट नंबर होते हैं। इसके बाद जो कंप्लीट नंबर है वो 28, 1, 2, 4, 7, 14, 14, 7 + 4, 11, 2, 13 + 1, 14 + 14, 28, that equal to number. तो ऐसे नंबर जिनके फैक्टर्स एक्सेप्ट इटसेल्फ फैक्टर्स का सम उस नंबर के इक्वल आ जाए उन्हें हम कंप्लीट नंबर्स बोलते हैं। इसके बाद पाइथागोरियन नंबर, रामानुजन नंबर, बहुत से नंबर्स आप पढ़ सकते हो। एक नंबर और है जो कंपटीशन के अंदर पूछा जाता है, रामानुजन आरडी नंबर। ये बहुत ही फेमस नंबर है जो इंडियन मैथमेटिक्स हिस्ट्री के अंदर सबसे ज्यादा पूछा जाता है, रामानुजन हार्डी नंबर। आप सभी जानते होंगे, बहुत रिस्पेक्टफुल नेम है हमारे लिए, हमारे देश की सबसे
सर्वश्रेष्ठ, विश्व के सर्वश्रेष्ठ मैथमेटिशियन एस एन रामानुजन से इनका नाम जुड़ा हुआ है। इसके पीछे बहुत सी हिस्ट्रीज हैं, एक स्पेशल कहानी है इसके पीछे कि ये नंबर क्यों बना था ऐसे। रामानुजन हार्डी नंबर इज 1729। व्हाई दिस नंबर इज बिकम रामानुजन हार्डी नंबर, बिकॉज इट हैव ए स्पेशल क्वालिटी, इट कैन बी रिप्रेजेंटेड एज सम ऑफ टू क्यूब्स। इस नंबर को दो क्यूब्स के सम में लिखा जा सकता है, 10 का क्यूब प्लस 9 का क्यूब, 10 का क्यूब 1000, 9 का क्यूब 729, सो 729,000 प्लस 729 दैट इक्वल टू 1729, और 12 का क्यूब प्लस 1 का क्यूब, 12 का क्यूब 728 प्लस 1 का क्यूब 1 दैट इक्वल टू 729। अब खास बात क्या है इस नंबर की, दैट इज द स्मॉलेस्ट नंबर, स्मॉलेस्ट पॉजिटिव नंबर दैट कैन बी रिप्रेजेंट एज सम ऑफ टू क्यूब। इससे छोटा कोई पॉजिटिव नंबर नहीं है जिसको दो क्यूब्स के सम में दो तरीके से रिप्रेजेंट किया जा सकता हो इन टू डिफरेंट फॉर्म्स। ऐसा कोई नंबर नहीं है जिसको इससे छोटा पॉजिटिव नंबर जिसको दो क्यूब्स के सम में दो डिफरेंट वे से लिखा जा सकता हो, एक इससे एक से, इसको दो तरीके से लिखा जा सकता है। तो दैट इज रामानुजन हार्डी नंबर। तो अब हम बात करते हैं, वापस अपने टॉपिक पे आते हैं। अगर हम बात करें रैशनल नंबर्स की, हम बात कर रहे थे रैशनल नंबर्स की बात करें तो सबसे पहले रैशनल नंबर की जब बात करते हैं हम, तो सबसे पहले आपको किसी ने ये कहा, वो बेसिक संसारा कर चुके हैं, किसी ने आपको ये कहा कि 1/7 and 3/7 के बीच में इंसर्ट 5 रैशनल नंबर्स, इसके बीच में 5 रैशनल नंबर्स इंसर्ट करो, बिटवीन 1/7 and 3/7। बहुत इजी सा तरीका है, इनके बीच में नंबर बहुत डिफरेंट मेथड से हम फाइंड कर सकते हैं, बट एक इजी मेथड ये है, इन दोनों नंबर्स को आप किसी सेम नंबर से मल्टीप्लाई कर सकते हो, न्यूमिनेटर एंड डिनोमिनेटर। फ्रैक्शन के ये रूल्स होते हैं कि आप किसी भी फ्रैक्शन को सेम नंबर से न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई कर सकते हो, डिवाइड कर सकते हो। तो अगर हम इसको डिवाइड करें, किसी भी डिफरेंट नंबर से आप डिवाइड कर सकते हो, मान लो हम इसे 5 से मल्टीप्लाई और डिवाइड करते हैं, तो दैट मल्टीप्लाई न्यूमिनेटर एंड डिनोमिनेटर बाय 5, तो दीज फ्रैक्शन आर इक्विवेलेंट टू, इक्विवेलेंट मींस दीज गिव्स द सेम वैल्यू व्हेन वी मल्टीप्लाई बोथ न्यूमिनेटर एंड डिनोमिनेटर बाय 5, तो 5/7 = 35 एंड 15/35। Now denominators are same, so firstly you have to make denominator same if these are not, to multiply by these things when your denominator becomes same, so denominators are same. Now you can check how many numbers lies between 5 and 15, 5/35, 6/35, 7/35, 8/35, 9/35 and so on up to 15/35. These all numbers lies between these two numbers because denominators are same and the numerators are lies between 5 and 15. Hence value of this fraction lies between these two numbers. तो आपको जितने भी number insert करने हैं उसी के according आप multiply कर सकते हो। अगर आपको ज्यादा number insert करने हैं तो किसी बड़े number से multiply कर दीजिए, तो आप इस तरीके से इंसर्ट कर सकते हो। अगर हम बात करें इरेशनल नंबर्स की, कोई आपको ये कहे फाइंड 3 इरेशनल नंबर्स बिटवीन √2 and √3 और 1.230 2300 एंड सो ऑन एंड 1.31 3111 3111 एंड सो ऑन। जैसे √3 और √2 के बीच में हमें इरेशनल नंबर्स इंसर्ट करने हैं, तो आप इनकी वैल्यू अप्रोक्सीमेट वैल्यू रख सकते हो, √2 = 1.414 एंड सो ऑन एंड √3 = 1.732 एंड सो ऑन। इनके बीच में इंसर्ट करना है तो आप 4 और 7 के बीच में इंसर्ट कर लीजिए, 1.4 के बाद 5111। ऑलवेज माइंड दैट
द डेसिमल एक्सपेंशन नाइदर रिपीट नॉर एंड, तो आपने ना तो रिपीट करना है और ना ही एंड करना है, तो 5111 एंड सो ऑन, 1.52, 5222 एंड सो ऑन, तो आप इस तरीके से इंसर्ट कर सकते हैं। तो रैशनल नंबर और इरेशनल नंबर्स इंसर्ट कर सकते हैं हम। अब बात आती है कि रैशनल